सुंदरवन जंगल में महाराज और महारानी अपनी 3 बेटियों के साथ रहा करते थे। महाराज, आप तो जानते ही हैं कि हमारी 3 राजकुमारियां हैं जो शादी लायक हो चुकी है, लेकिन अभी तक हमें उनके लायक कोई वर नहीं मिला। महारानी, आप तो जानती है कि 21 साल पहले क्या हुआ था। 21 साल पहले? महारानी, आप यहाँ टहल रही है और मैं आपको पूरे महल में ढूंढ रहा हूँ। क्या हुआ महारानी, आप बहुत ही परेशान लग रही है। जी महाराज, आप तो जानते ही हैं कि हमारी शादी को 2 साल से ऊपर हो चुका है और अभी तक हमें कोई संतान नहीं है। महारानी, आप परेशान मत होइए, अभी हमारी शादी को 2 ही साल तो हुए हैं, संतान भी हो जाएगी। लेकिन महाराज, मैं चाहती हूँ कि हम भगवान भोलेनाथ की तपस्या करते हैं, जिससे हमें जल्द से जल्द संतान हो जाए। ठीक है महारानी, जैसी आपकी इच्छा। महाराज और महारानी दोनों ही भगवान शिव की कठिन तपस्या करते हैं। तपस्या करते करते उन्हें 1 साल से ऊपर हो जाता है। एक दिन अचानक वहां शिव जी प्रकट होते। वत्स, मांगो, क्या वर मांगते हो? मैं तुम्हारी तपस्या से प्रसन्न हूँ। प्रभु, अगर आप हमें कुछ देना ही चाहते हैं तो हमें एक ऐसी बेटी दीजिए जो सुंदर हो, बुद्धिमान हो, संगीत में निपुण हो, युद्ध कला में निपुण हो और उसे सारे शास्त्रों का ज्ञान भी हो। राजन, इस दुनिया में कोई भी ऐसा प्राणी नहीं है जिसमें सारे गुण विद्यमान हो। हर प्राणी में कुछ गुण और कुछ अवगुण होते हैं। कोई भी प्राणी संपूर्ण नहीं होता। अगर आप सारे गुण अपनी बेटियों में चाहते हैं तो मैं आपको वरदान देता हूँ कि आपकी 3 बेटियां होगी। आपकी पहली संतान बहुत ही बुद्धिमान होगी, साथ में उसे सारे शास्त्रों का ज्ञान होगा। वह दयालु होगी और हमेशा सबकी मदद करेगी। आपकी दूसरी बेटी बहुत ही सुंदर होगी और उससे सुंदर उसकी वाणी होगी। वह अपनी वाणी से, अपने गायन से किसी का भी मन मोह लेगी और किसी के भी अशांत मन को शांत कर पाएगी। आपकी तीसरी बेटी युद्ध कला में निपुण होगी। उसकी युद्ध नीति की कोई काट नहीं होगी। यह मेरा वरदान है आपको। शुक्रिया प्रभु, मैंने तो एक बेटी मांगी थी, आपने तो मुझे 3 3 संतानें दी है। शुक्रिया। लेकिन एक बात याद रखना राजन, जितनी गुणवान आपकी बेटियां होगी उतने ही गुणवान आपको उनके लिए वर ढूंढने होंगे। जी प्रभु। यह कह के महादेव वहां से चले जाते हैं। 1 साल बाद। महाराज की जय हो। महाराज, आपके यहाँ 3 पुत्रियों का जन्म हुआ है। पूरे राज्य में कपड़े, खाना और सोने के सिक्के बंटवा दिए जाए और साथ में राज्य को ये खुशखबरी दी जाए कि हमारे यहाँ 3 राजकुमारियों का जन्म हुआ है। जी महाराज। महाराज अपनी पहली बेटी का नाम अनूरा रखते हैं, जिसके चेहरे पे जन्म के समय ही एक अलग प्रकार का तेज था। महाराज अपनी दूसरी बेटी, जो देखने में बहुत ही सुंदर थी, उसका नाम मेनका रखते हैं और अपनी तीसरी बेटी का नाम विरुषा रखते हैं। महारानी, अब आप बताइए कि हम अपनी राजकुमारियों की शादी ऐसे कैसे किसी से भी कर सकते हैं। हमें अपनी बेटियों के लिए एक ऐसे वर की तलाश है जो बुद्धिमान, वीर, दयालु और साथ ही साथ हमारी बेटियों की इज्जत करने वाला हो। कुछ दिनों बाद। महाराज की जय हो। आइए मंत्री जी, कुछ विशेष काम से आना हुआ? जी महाराज, आपसे कुछ चर्चा करनी थी। तो वो तो आप राज दरबार में भी कर सकते थे। महाराज, कुछ व्यक्तिगत चर्चा थी, इसलिए राज दरबार में करना उचित नहीं था। ठीक है मंत्री जी, बोलिए। महाराज, श्यामनगर के महाराज और उनके 2 भाइयों का विवाह अभी तक नहीं हुआ है। हमने विशेष सूत्र से पता लगाया है कि यह महाराज और राजकुमार हमारी राजकुमारियों के लिए उपयुक्त वर हो सकते हैं। अगर आप कहें तो मैं श्यामनगर में संदेश भिजवा दूं। ठीक है मंत्री जी, लेकिन याद रखिएगा मंत्री जी, उस पत्र में ये लिखिएगा कि हम अपनी 3 राजकुमारियों का विवाह महाराज से और उनके 2 भाइयों से करना चाहते हैं। इसके अतिरिक्त कुछ मत लिखिएगा। लेकिन महाराज, हम कौन सी राजकुमारी का रिश्ता किसके लिए भेजेंगे, यह तो उस पत्र में लिखना पड़ेगा ना। नहीं मंत्री जी, हमारे लिए हमारी तीनों बेटियां समान हैं, इसलिए यह चयन हम नहीं कर सकते। यह चयन तो श्यामनगर के महाराज को ही करना पड़ेगा। इससे उनकी परीक्षा भी हो जाएगी कि वो हमारी पुत्रियों के लिए उपयुक्त वर है कि नहीं, और हमारी समस्या भी सॉल्व हो जाएगी। जी महाराज। सुंदरवन के मंत्री तुरंत ये संदेश एक सिपाही के द्वारा श्यामनगर के महाराज तक पहुंचाते हैं। महाराज की जय हो। महाराज, सुंदरवन नगर से एक संदेश आया है। जी मंत्री जी, सुनाइए।
सुंदरवन नगर के राजा अपनी राजकुमारियों का विवाह आपसे और आपके दोनों भाइयों से करना चाहते हैं। सुंदरवन नगर की राजकुमारियों के बारे में तो हमने काफी कुछ सुना है। उनसे विवाह करना तो हमारा और हमारे भाइयों का सौभाग्य होगा। लेकिन महाराज, पत्र में ये कहीं भी लिखा नहीं गया है कि कौन सी राजकुमारी का रिश्ता कौन से राजकुमार के लिए और आपके लिए आया है। एक पिता के लिए अपनी तीनों पुत्रियां बराबर होती है मंत्री जी, इसलिए ये चयन वो कर नहीं सकते थे। इसका चयन तो हमें ही करना होगा और इसके लिए हमें सुंदरवन नगर के लिए कल ही निकलना होगा। जी महाराज। लेकिन याद रखिएगा, हमें भेष बदल कर निकलना होगा। और हाँ, कल सुबह हम आपको यहाँ नहीं बगीचे में मिलेंगे। जी महाराज। महाराज की जय हो। महाराज, आप तो पहचान में ही नहीं आ रहे हैं। मंत्री जी, हमें वहाँ राजा नहीं साधारण पक्षी बन के जाना है। अब चले। जी महाराज। महाराज, हम यहाँ क्यों आए हैं? मंत्री जी, यहाँ सबसे बड़ी राजकुमारी रोज आती है और लोगों को दान किया करती है, इसलिए उनके बारे में जानने के लिए हम यहाँ आए हैं। साथ ही लोगों का कहना है कि यहाँ पे ही भोलेनाथ ने महाराज और महारानी को दर्शन दिए थे, इसलिए यहाँ की बहुत ही महत्वता है। जी महाराज। थोड़ी देर बाद वहाँ बहुत सारे पंछियों की भीड़ हो जाती है। वह आपस में बात कर रहे होते हैं कि आज बड़ी राजकुमारी अपने घर का पुश्तैनी हार आज भोलेनाथ के चरणों में चढ़ाएगी। यह सुनकर महाराज के दिमाग में एक योजना आती है। जब राजकुमारी आए तो जैसा जैसा मैं बताता हूँ वैसा वैसा आप कीजिएगा मंत्री जी। जी महाराज। कुछ देर बाद राजकुमारी अपनी कुछ सहेलियों के साथ मंदिर आती है। ए भोलेनाथ, मेरी और मेरी प्रजा पे अपनी दृष्टि हमेशा बना के रखिएगा और मुझे इतना दीजिएगा कि कभी भी मेरे पास कोई आए तो मैं उसे खाली हाथ ना लौटाऊं। ए भोलेनाथ, ये हमारे घर का पुश्तैनी हार है, आप कृपया करके इसको स्वीकार करें। मदद कीजिए राजकुमारी, मदद कीजिए, मेरी मदद कीजिए। जी, आप कौन? मैं श्यामनगर का एक व्यापारी हूँ राजकुमारी। मैं आपके राज्य में व्यापार करने आया था, लेकिन कल आते समय मैं एक बड़े पक्षी से टकरा गया, जिसके कारण मैं नदी में गिर गया और मेरा सारा धन नदी में बह गया। जैसे तैसे मैंने अपने प्राणों की रक्षा करी है और अब मेरे पास घर जाने के लिए कोई धन नहीं बचा है। मेरी मदद कीजिए राजकुमारी, मेरी मदद कीजिए। आप हमारे राज्य के अतिथि हैं और आपने हमसे कुछ मांगा है। आप ही बताइए, हम आपकी किस तरीके से मदद कर सकते हैं व्यापारी जी? क्या आप मुझे आपका पुश्तैनी हार दे सकती है? आप इसकी जगह कुछ और ले लीजिए व्यापारी जी, जो भी आप चाहे, धन दौलत। नहीं राजकुमारी, मुझे तो ये पुश्तैनी हार ही चाहिए। अगर आप दे सकेगी तो आपकी कृपा होगी, अन्यथा मैं खाली हाथ ही यहाँ से लौट जाऊंगा। ठीक है व्यापारी जी, जैसी आपकी इच्छा। ये लीजिए ये पुश्तैनी हार। राजकुमारी, ये आप क्या कर रही हैं? सखी, ये हमारे अतिथि है और इन्होंने भगवान की पूजा के समय हमसे कुछ मांगा है, तो हम इन्हें मना कैसे कर सकते हैं? अगर हम इनको खाली हाथ लौटने देंगे तो हमारे राज्य की कितनी बदनामी होगी कि राजकुमारी होके हम एक अतिथि का आग्रह भी स्वीकार न कर सके। अगर हम इन्हें पुश्तैनी हार न दे सके तो ये मानव धर्म और राज्य धर्म दोनों के विरुद्ध होगा। लेकिन राजकुमारी, हम महारानी को क्या बोलेंगे? वो मैं देख लूंगी सखी। यह कहकर राजकुमारी वहाँ से चली जाती है। कुछ देर बाद सारे पक्षी भी वहाँ से चले जाते। कुछ देर बाद, महाराज, आपने राजकुमारी से मुझे ये हार मांगने को क्यों कहा? और ऐसे तो कई हार है हमारे राजमहल में, ऐसे हार की हमें क्या जरूरत? मंत्री जी, मैं तो राजकुमारी की परीक्षा ले रहा था। मैं जानना चाहता था कि मैंने जो राजकुमारी के बारे में सुना है वो सही है या गलत। आपके आग्रह करने पे उन्होंने अपना पुश्तैनी हार आपको दे दिया, इसका मतलब वो बहुत ही दानी है। उनको राजधर्म और मानव धर्म का ज्ञान है, इसका मतलब वो बुद्धिमान भी है। उन्होंने अपनी प्रजा के लिए भगवान से दुआ मांगी, इसका मतलब वो प्रजा प्रेमी भी है। जैसा हमने सुना था उससे अधिक गुणवान है राजकुमारी। और हाँ मंत्री जी, ये हार उनकी अमानत है, इसलिए आप इसे संभाल के रखिएगा। जी महाराज। थोड़े समय बाद महाराज और मंत्री को एक आवाज़ सुनाई देती है। वो आवाज़ बहुत ही सुरीली होती है। महाराज ने ऐसी आवाज़ आज तक नहीं सुनी थी। इतनी सुरीली आवाज में गाना कौन गा रहा होगा, क्या लगता है मंत्री जी आपको? महाराज, आवाज़ तो बहुत सुरीली है, लेकिन कौन गा रहा होगा इसके बारे में मुझे जानकारी नहीं है। इतने में ही वहाँ से एक पक्षी गुजर रहा होता है। अरे भाई, ये तो बताओ ज़रा, इतनी मीठी आवाज़ में ये गाना कौन गा रहा है? अरे, सुंदरवन में पहली बार आए हो क्या? तुम्हें नहीं पता गाना कौन गा रहा है? जी क्षमा कीजिएगा, हम यहाँ अतिथि है, इसलिए हमें इसकी जानकारी नहीं है।
ठीक है, चलो मेरे साथ, मैं बताता हूँ ये गाना कौन गा रहा है और इस गाने को गाने का मकसद क्या है। आप हमें यहाँ क्यों लाए हो और ये हाथी इतना विचलित क्यों दिख रहा है? कल इस हाथी के ऊपर एक पेड़ गिर गया जिसके कारण ये इतना विचलित है और इधर उधर घूम रहा है, जिसके कारण दूसरे पक्षी और पक्षियों को नुकसान हो रहा है, इसलिए इसको यहाँ लाकर रखा गया है। यह गाना हमारी राजकुमारी मेनका गा रही है जिससे इस हाथी का अशांत मन शांत हो जाए। देखना, थोड़ी देर में ये अपने आप शांत हो जाएगा। कुछ ही देर बाद वो हाथी अपने आप शांत हो जाता है। इसमें हैरान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। हमारी राजकुमारी को ये वरदान है कि वो अपने गायन से किसी के भी अशांत मन को शांत कर सकती है। महाराज, अब हमें कहाँ चलना है? मंत्री जी, हमें सुंदरवन की सीमाओं पर जाना है। लेकिन महाराज, अभी तो हम दोनों राजकुमारियों से मिले ही नहीं। दो नहीं मंत्री जी, एक। राजकुमारी मेनका के गायन से ही हमें उनके गुणों का पता लग गया। अब तो सबसे छोटी राजकुमारी विरुषा से मिलना बाकी है और वो हमें सुंदरवन की सीमाओं पर ही मिलेंगी। कुछ समय बाद राजकुमारी, कहीं यही तो वो गुप्तचर नहीं जो हमारी सीमाओं में घुसने का प्रयास कर रहा है? हो सकता है, लेकिन जब तक ये बात पूर्णतः प्रमाणित नहीं हो जाती हम इस बात का कुछ नहीं कर सकते। लेकिन राजकुमारी, बात प्रमाणित होने से पहले ही अगर ये हमारी सीमाओं में घुस गया तो हम क्या करेंगे? इससे बचने के लिए मेरे पास एक योजना है। कुछ समय बाद चारों ओर से जोर जोर से आवाज आने लगती है। कौन हो तुम? हमारी सीमाओं में क्यों घुसना चाहते हो? श्यामनगर के मंत्री को कुछ समझ में नहीं आता। वो चारों ओर इधर उधर देखने लगते हैं। थोड़े समय बाद आवाज इतनी बढ़ जाती है कि वो चक्कर खा के वहीं गिर जाते हैं। थोड़ी देर बाद जब उन्हें होश आता है तो उन्हें अपने सामने राजकुमारी दिखती है। क्षमा करें अतिथिगण, हमारा ध्वनि यंत्र बिगड़ने के कारण आपको ये तकलीफ उठानी पड़ी। कोई बात नहीं राजकुमारी। आपका हमारे राज्य में स्वागत है। आप बताइए हम किस प्रकार आपकी मदद कर सकते हैं? मैं एक व्यापारी हूँ, यहाँ व्यापार करने आया हूँ। आपकी यात्रा शुभ रहे, यह कहकर राजकुमारी वहाँ से चली जाती है। कुछ देर बाद वहाँ महाराज आ जाते हैं। महाराज, आप कहाँ रह गए थे? हम कब से आपकी प्रतीक्षा कर रहे हैं। महाराज, तीसरी राजकुमारी तो बहुत ही गुणी है। वह अपने अतिथियों का बहुत अच्छे से स्वागत करती है। मंत्री जी, गुणी नहीं बुद्धिमान। मैंने उनके विशेष सूत्रों तक एक खबर पहुंचवाई थी कि उनके यहाँ इस सीमा से कोई गुप्तचर आ रहा है, इसलिए आपको देख के उनको ऐसा लगा कि कहीं वो गुप्तचर आप तो नहीं। और वो जो आपने आवाज सुनी थी वो उनका ध्वनि यंत्र बिगड़ने के कारण नहीं। यह उनकी एक योजना थी जिससे वह ये पता लगा सके कि आप गुप्तचर है कि नहीं। जिस समय आप बेहोश थे वो समय उन्होंने ये पता लगा लिया कि आप गुप्तचर है कि उनके अतिथि, जिससे ना ही उनकी सुरक्षा पे कोई आँच आई और ना ही उनके राज्य की बेइज्जती हुई। साथ में उन्होंने अपने अतिथि का सम्मान भी किया। इससे साबित होता है कि वो युद्ध की योजना बनाने में कितनी ही निपुण है। जितना सुना था उससे कई अधिक गुणी हैं यहाँ की राजकुमारियाँ। मंत्री जी। जी महाराज। अगले दिन मंत्री जी, हमारी तरफ से सुंदरवन के महाराज को एक संदेश लिखिए जिसमें उनको सूचित कीजिए कि कुछ ही दिनों में हम सुंदरवन पधारने वाले हैं। जी महाराज। कुछ दिनों बाद। महाराज की जय हो। महाराज, श्यामनगर के महाराज पधार चुके हैं और आपसे मिलने की अनुमति चाहते हैं। ठीक है मंत्री जी, उन्हें आदरपूर्वक अंदर भेज दिया जाए। जी महाराज। आइए राजन, हमारे राज्य में आपका स्वागत है। प्रणाम महाराज। जी प्रणाम। आपके आने का कुछ विशेष कारण है? जी महाराज, कुछ दिनों पहले हमें आपके यहाँ से एक पत्र प्राप्त हुआ था जिसमें आपने राजकुमारियों का रिश्ता हमारे लिए और हमारे भाइयों के लिए भेजा था। आप जानते ही हैं कि हमारे घर में कोई बड़ा नहीं है, इसलिए इसका फैसला हमें ही लेना है। आपकी राजकुमारियों से विवाह करना हमारे लिए और हमारे भाइयों के लिए सौभाग्य की बात है। वो तो ठीक है राजन, लेकिन पहले आप यह बताइए कि आप किस राजकुमारी से विवाह करना चाहते हैं और अपने भाइयों का विवाह किस राजकुमारियों से कराना चाहते हैं। साथ ही इसका कारण जरूर बताइएगा राजन। जी महाराज, हम आपकी बड़ी राजकुमारी अनुरा से विवाह करना चाहते हैं, क्योंकि आपकी बड़ी राजकुमारी जितनी बुद्धिमान है उतनी ही दानवीर भी है। साथ ही वो अपनी प्रजा से उसी तरीके से प्रेम करती है जिस तरीके से एक माँ अपने बच्चे से करती है, जो उनको किसी भी राज्य की महारानी बनाने के लिए पर्याप्त गुण है। हम आपकी दूसरी राजकुमारी मेनका का विवाह अपने छोटे भाई विश्वनाथ से करना चाहते हैं, जो हमारे राज्य का सेनापति भी है। आपकी दूसरी बेटी में यह गुण है कि वो अपनी आवाज से किसी का भी अशांत मन शांत कर सकती है और युद्ध में अपने राज्य के लोगों को खोकर किसी का भी मन उदास हो जाता है, अशांत हो जाता है। इसलिए हम चाहते हैं
कि हमारे भाई का विवाह आपकी दूसरी पुत्री मेनका से हो, जिससे सदैव ही उनका मन शांत और प्रसन्न रहे। हम आपकी सबसे छोटी राजकुमारी का विवाह अपने तीसरे भाई चित्रपानी से करना चाहते हैं, जो कि हमारे राज्य का सारा व्यापार संभालता है। लेकिन उसमें एक विशेष गुण है कि वो सबकी बात बहुत ही ध्यानपूर्वक सुनता है। अगर उसको किसी की बात सही लगती है और उस बात को मानने से राज्य का विकास होता है, राज्य की सुरक्षा होती है, तो वो उसकी बात मानता है और उस पर अमल करता है। आपकी सबसे छोटी बेटो विरुष्का युद्ध नीति बनाने में निपुण है और उनकी यही विशेषता हमारे राज्य की सुरक्षा में काम आ सकती है। इसलिए हम उनका हाथ अपने सबसे छोटे भाई चित्रपानी के लिए मांगते हैं। महाराज, आपकी पुत्रियां बहुत ही गुणी हैं, उनसे शादी करना किसी के लिए भी सौभाग्य की बात होगी। जी राजन, लेकिन अपनी बेटियों का हाथ आपको और आपके भाइयों को देने से पहले हम आपसे एक प्रश्न और पूछना चाहेंगे। जी महाराज, पूछिए। कई लोगों के मन में ये प्रश्न रहता है कि जब हमने भगवान भोलेनाथ की तपस्या करी तब हम पुत्री की जगह पुत्र भी मांग सकते थे, लेकिन हमने पुत्री ही क्यों मांगी? क्या आप इसका जवाब हमें दे सकते हैं? महाराज, आप बहुत ही न्यायप्रिय राजा है। आप किसी में पक्षपात नहीं करते हैं। आपके लिए अपनी प्रजा समान है, चाहे वो लड़का हो चाहे लड़की। एक प्रजा अपने राजा का ही अनुसरण करती है। जैसा जैसा उसका राजा करता है वैसा वैसा प्रजा करती है। आप अपनी प्रजा को ये संदेश देना चाहते हैं कि लड़का और लड़की समान है, उनमें कोई फर्क नहीं होता। एक गुणवान संतान हमें यश की प्राप्ति कराती है, चाहे वो लड़का हो या लड़की। जी राजन, आपने सही कहा। हम आपकी बुद्धिमत्ता से अति प्रसन्न हैं। महाराज, हमारी आपसे एक और विनती है, आप ये हार राजकुमारी को लौटा दीजिएगा। मतलब आप हमारी राजकुमारी से मिल चुके हैं राजन? जी महाराज, क्षमा कीजिएगा, लेकिन हम आपकी राजकुमारियों से मिल चुके हैं। मैं जानता था राजन, एक राजा बिना जांच पड़ताल करे कोई भी काम नहीं करता, और यह तो आपकी जिंदगी और आपके राज्य की समृद्धि का सवाल था। इसलिए आपने मेरी बेटियों के गुणों को जरूर परखा होगा। जी महाराज। मैं अपनी बेटियों का हाथ आपको और आपके भाइयों को देने के लिए तैयार हूँ। कुछ समय बाद महाराज अपनी पुत्रियों का विवाह श्यामनगर के महाराज और राजकुमारों से कर देते हैं और भगवान शिव को ऐसी गुणवान संतान देने के लिए शुक्रिया अदा करते हैं। दोस्तों, आपको हमारी कहानी कैसी लगी है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और हाँ, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।